उसके पल्लू ने ही ना जाने कितने तूफानों को मोड दिया और छान के जहर को पल्लू से अमरित कर दिया वह कल आया ता समंदर मुझे भी डुबाने मा ने उसे भी पल्लू में समेटा और ने चोड़ दिया पक्की छट के नीचे अक्सर डड़ता हूं लाखो अपनों के बाद भी अकेला महसूस करता हूं तूफान कितना भी आये मा के पल्लू के नीचे है मैं समय फूज रहता हूं कि फुटपात पर रोचार इटे सजाई जाती है और तूफानों को रोग कर कुछ रोटियां बनाई जाती है और गमु से इस बात का नहीं के कोई छट नहीं है तेरे और उसके वो तो खुश इस बात से है के तेरे और उसके बीच में कोई मामूली छट नहीं है मैंने देखा है सची मोवथ कैसी होती है मा खाना नहीं खाती जब रोटिया दी होती है मा खाना नहीं खाती जब रोटिया दी होती है मैंने देखा है सची मोवथ कैसी होती है पिता खाना नहीं खाता जब तक रात को उलाद घर से बाहर होती है मेरी कलम बस अधूरा लिखती है क्योंकि इसे पता है मेरी अधूरिशायरी को मा ही पूरा करती है मा का कद बले ही छोटा होता है मा का कद बले ही छोटा होता है लेकिन हमेशा उपर वाले से भी उपर होता है मेरी दुआ सलाम नमस्कार कबूल करना यारो मेरी मा आपके लिए दुआ करती है समझती भी है समझाती भी है समझती भी है समझाती भी है और कभी ना मानुबात उचकी तो धमकाती भी है गर सुना सुना लगता है मा है वो मेरी जो खुशियों के दीब जलाती है यह मेरी मा की दुआओं का नतीजा है यह मेरी मा की दुआओं का नतीजा है जो यह बलाए मुझे भूल कर भी नहीं चूती तेरे शहर की हवा भी खराब है और मेरे गाउं के मिट्टी भी कसूती देखू सपने तो सच कर जाता हूँ सोचू कुछ करने की तो जीत जाता हूँ देखू सपने तो सच कर जाता हूँ सोचू कुछ करने की तो जीत जाता हूँ टेलेंट नहीं बस आप लोगों की दुआ है मंदिर मजजी जानने से पहले बस माबाप के पेड़ चुआ है लुसी